जितना हमारी मीडिया मेनलैंड की फालतू की चीजों को खबर बनाती है, अगर उसका 5% फोकस भी वो नॉर्थ ईस्ट की जेन्युइन मुद्दों को देने लगे तो ना असम डूबे ना मणिपुर जले। असम राज्य इन दिनों बाढ़ में डूबा हुआ है। अगर नंबर्स की बात करें तो लगभग 100 लोग बाढ़ से मर चुके हैं। जगह जगह पानी भर गया है, सैकड़ों गांव डूब गए हैं, 37,000 हेक्टेयर खेत डूब चुके हैं, 1800 से ज्यादा गांव और लगभग 10 लाख लोग अफेक्टेड हैं। तो ये तो सिर्फ खबर है। जो वीडियोस वहां से सामने आ रही हैं, किसी गांव से लोग बहे अगले गांव में जाके लाशें बन गए।